दोस्तों हमारे YouTube चैनल वे टू टारगेट के टेस्ट योर नॉलेज की सीरीज में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए 40 क्वेश्चन का एक सेट लेकर आया हूं, जिस क्वेश्चन के आंसर बताने से पहले मैं आप लोगों को 4 सेकंड का समय दूंगा, जिसमें कि आपको आंसर खुद से सोच लेना है कि इसका आंसर क्या होगा। 4 सेकंड के बाद मैं आपको उस क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा और लास्ट में, वीडियो के लास्ट में आपको दोस्तों कमेंट में लिखना है कि आपने कितने सही आंसर पकड़े हैं। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों हमारा पहला सवाल है, अलगुहास धारा किस महासागर में बनती है? ऑप्शन ए प्रशांत महासागर, बी हिंद महासागर, सी आर्कटिक महासागर और डी अन्य। आपके पास 4 सेकंड का समय है। यहाँ हमारा आंसर होगा बी हिंद महासागर में। दोस्तों हमारा दूसरा क्वेश्चन है, पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? ऑप्शन ए तांबा और जास्ता, बी निकेल और तांबा, सी लोहा और जास्ता, डी लोहा और निकेल। आपके पास 4 सेकंड का समय है। यहाँ हमारा आंसर होगा डी लोहा और निकेल। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, मैगजीन के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश कौन सा है? ऑप्शन है दोस्तों ए फ्रांस, बी रूस, सी कनाडा, डी संयुक्त राज्य अमेरिका। आपके पास 4 सेकंड का समय है। हमारा आंसर होगा बी रूसी संघ। 4 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? ऑप्शन है ए ब्राजील, बी भारत, सी अमेरिका, डी चीन। आपके पास इसके लिए भी 4 सेकंड का समय है। हमारा आंसर होगा सी अमेरिका। पांचवा क्वेश्चन दोस्तों, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डिकेन एजुकेशनल सोसाइटी का स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए जवाहरलाल, बी रविंद्रनाथ टैगोर, सी बाल गंगाधर तिलक, डी वोमेश चंद्र बनर्जी। आपके पास 4 सेकंड का समय है। हमारा आंसर होगा सी बाल गंगाधर तिलक ने। 6 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, 1857 के गद्दर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ए लॉर्ड कैनिंग, बी नील आर्मस्ट्रांग, सी जॉन मथाई और डी अन्य। आपके पास इसके लिए भी 4 सेकंड का समय है। यहाँ पे आंसर होगा ए लॉर्ड कैनिंग। 7वां क्वेश्चन दोस्तों, भारतीयों के लिए नारा किस संस्थान ने दिया था? ऑप्शन है ए अशासकीय संस्थान, बी आर्य समाज ने, सी ब्रह्म समाज ने और डी अन्य। यहाँ पे आपके लिए 4 सेकंड का फिर से समय है। हमारा आंसर होगा बी आर्य समाज ने। आठवां क्वेश्चन है, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? ऑप्शन है ए नर्मदा, बी सिंधु नदी, सी कोसी नदी और डी गोदावरी। आपके पास 4 सेकंड का समय है। हमारा आंसर होगा ए नर्मदा नदी। नौवां क्वेश्चन दोस्तों, भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी?
4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा यहाँ पे दामोदर नदी पर। 10 नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र एटॉमिक प्लांट कौन सा है? ऑप्शन है ए तारापुर, बी कैटोनम, सी कुंडकुलम और डी अन्य। 4 सेकंड का समय है आपके पास। यहाँ हमारा आंसर होगा ए तारापुर परमाणु संयंत्र। 11 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, आगरा शहर किसने बसाया था? 4 सेकंड का इसके लिए भी आपके पास समय है। हमारा आंसर होगा ए सिकंदर लोदी ने। 12 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्णित शब्द सत्यमेव जयते किस संदर्भ से लिए गए हैं? ऑप्शन ए पुराण, बी जातक, सी मुद्गोपनिषद और डी महाभारत। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा सी मुद्गोपनिषद। 13 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? ए गुरुमुखी, बी ब्राह्मी, सी देवनागरी और डी हेरोग्लिफिक्स। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा बी ब्राह्मी। 14 नंबर क्वेश्चन है, अप्रैल 2015 में भारतीय बैंक ने एशियन बैंकर अचीवमेंट पुरस्कार 2015 जीता है, वो बैंक कौन है? ऑप्शन है ए पंजाब नेशनल, बी भारतीय महिला बैंक, सी केनरा बैंक और डी भारतीय स्टेट बैंक। तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा भारतीय महिला बैंक। दोस्तों हमारा 15 नंबर क्वेश्चन है, ऑपरेशन दुर्गा का शुभारंभ हुआ ए 14 अप्रैल 2017, बी 15 मार्च 2017, सी 15 अगस्त 2017 और डी इनमें से कोई नहीं। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा ए 14 अप्रैल 2017 को। 16 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, यूकी भावरी का संबंध किस खेल से है? ए टेनिस, बी तैराकी, सी बैडमिंटन और डी क्रिकेट। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा ए टेनिस से। 17 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई? ऑप्शन ए 1915, बी 1903, सी 1899 और डी 1905। यहाँ भी आपके पास 4 सेकंड का समय है। हमारा आंसर होगा डी 1905 में। 18 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, भारत की प्रथम रेलगाड़ी द्वारा कितनी दूरी तय की गई थी? भारत की प्रथम रेलगाड़ी द्वारा कितनी दूरी तय की गई थी? आपके पास 4 सेकंड का समय है। ए 44 किलोमीटर, बी 34 किलोमीटर, सी 24 किलोमीटर, डी 36 किलोमीटर। हमारा आंसर होगा बी 34 किलोमीटर। 19 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में प्रारंभ की गई? ए कोलकाता, बी गोरखपुर, सी दिल्ली, डी मुंबई। हमारा आंसर होगा ए कोलकाता।
20 नंबर क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए प्रदान किए जाते हैं? हमारा आंसर होगा यहाँ पे सी, खेलकूद। 21 नंबर क्वेश्चन है, DCM ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? ए हॉकी, बी क्रिकेट, सी फुटबॉल, डी गोल्फ। 4 सेकंड का समय है। हमारा आंसर होगा सी, फुटबॉल। 22 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, माइकल फेल्प्स किस खेल से संबंधित है? ए क्रिकेट, बी बिलियर्ड, सी शतरंज, डी तैराकी। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा डी, तैराकी। 23 नंबर क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन है 1989, 1899, 1961 और डी 1997। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा सी, 1961। 24 नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में मादा जनन अंग किस हार्मोन का स्राव होता है? मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? ए एस्ट्रोजन, बी प्रोजेस्टेरोन और सी रिलैक्सिन, डी सभी कथन सत्य है। हमारा आंसर होगा सी, रिलैक्सिन। 25 नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है ए सेरिब्रम, बी थायराइड, सी सेरिबेलम, डी इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर होगा ए, सेरिब्रम। 26 नंबर क्वेश्चन है, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? ऑप्शन है स्पाइनल कार्ड, बी सेरिबेलम, सी हाइपोथैलेमस, डी पिट्यूटरी। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा सी, हाइपोथैलेमस। 27 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? ऑप्शन ए मेघालय, बी तेलंगाना, सी उड़ीसा, डी अन्य। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा ए, मेघालय। 28 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होता है, यह कौन सी अभिक्रिया है? ऑप्शन ए विस्थापन, बी उदासीनीकरण, सी संयोजन और डी अवक्षेपण। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा बी उदासीनीकरण। 29 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? ए अपचयन अभिक्रिया, बी अवक्षेपण अभिक्रिया, सी उपचयन अभिक्रिया, डी संयोजन अभिक्रिया। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा सी उपचयन अभिक्रिया। 30 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है?
ऑप्शन ए अपचयन, ऑप्शन बी उपचयन, ऑप्शन सी ऊष्माशोषी, ऑप्शन डी विस्थापन। हमारा आंसर होगा बी उपचयन अभिक्रिया। 31 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में कौन सी अभिक्रिया के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? ऑप्शन ए संयोजन और विघटन, बी अवक्षेपण और विस्थापन, सी उदासीनीकरण और विस्थापन, डी ऑक्सीकरण और अवकरण। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा सी उदासीनीकरण और विस्थापन। 32 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? ए 6, बी 9, सी 5 और डी 4। हमारा आंसर होगा सी 5। 33 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं? हमारा ऑप्शन है हमारे पास ए 9, बी 7, सी 8, डी 6। हमारा आंसर होगा बी 7। 34 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, द गुड अर्थ किसने लिखा है? ऑप्शन ए हेमिंगवे, बी ओनिल, सी पर्ल एस बक, डी चार्ल्स डिकिन। 4 सेकंड का समय है आपके पास। आंसर होगा हमारा सी पर्ल एस बक। 35 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, उत्तर रामचरित्रम के लेखक हैं? ए चार्ल्स डिकिन, बी जयशंकर प्रसाद, सी वाल्मीकि, डी भवभूति। 4 सेकंड का समय आपके पास। आंसर होगा डी भवभूति। 36 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, भारत का सबसे ऊंची मूर्ति है? ए हरमंदिर साहिब, बी हम्पी, सी नालंदा, डी गोमतेश्वर। हमारा आंसर होगा डी गोमतेश्वर। 37 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? ए 1917, बी 1915, सी 1916, डी 1925। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा सी 1916। भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय 1916 में स्थापित हुआ। वो कौन सा विश्वविद्यालय था? तो SNDT विश्वविद्यालय, जो कि मुंबई में है, वो प्रथम विश्वविद्यालय है भारत का। 1916 ईस्वी में स्थापित किया गया है। 38 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन ए भूमेश चंद्र बनर्जी, बी फिरोज शाह, सी बाल गंगाधर तिलक, डी लाला लाजपत राय। 4 सेकंड का समय है आपके पास। हमारा आंसर होगा ए भूमेश चंद्र बनर्जी। 39 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा है? ऑप्शन ए रिजर्व बैंक, बी बैंक ऑफ हिंदुस्तानी, सी भारतीय स्टेट बैंक, डी आंध्रा बैंक। 4 सेकंड का समय आपके पास। बी हमारा आंसर होगा
बी बैंक ऑफ हिंदुस्तानी। दोस्तों 40 नंबर क्वेश्चन है, बैंक ऑफ हिंदुस्तानी का स्थापना कब हुआ था? ए 1805, बी 1915, सी 1770, डी 1750। हमारा आंसर होगा सी 1770। 41 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के संस्थापक कौन हैं? ऑप्शन ए मोहन भागवत, बी अटल बिहारी वाजपेयी, सी मुरारजी देसाई, डी केशव बलिराम हेडगेवार। 4 सेकंड का समय आपके पास। हमारा आंसर होगा डी केशव बलिराम हेडगेवार, जो कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक के संस्थापक हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक की संस्थापना 27 सितंबर 1925 में हुई थी। 27 सितंबर 1925 में। इसका मुख्यालय कहाँ है? नागपुर में। राष्ट्रीय स्वयंसेवक का मुख्यालय कहाँ है? नागपुर में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 27 सितंबर 1925 को। इसके संस्थापक कौन है? केशव बलिराम हेडगेवार। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और कमेंट में आप हमें ये ज़रूर बताइएगा कि आपने इसमें कितने सही आंसर बताए हैं। और जो दोस्त मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।